ऊपर और ऊपर, हाँ बस, ओके। हाँ, ढीला छोड़िए, एकदम ढीला, कमर नीचे, नीचे कमर, बस। आइए आवाज, वो हाथ आगे करिए, रिलैक्स, आइए आवाज, एकदम रिलैक्स, एकदम रिलैक्स, ओके। सिंपल, ढीला, बस रिलैक्स। दर्द है इधर, ज्यादा पैर इधर या इधर दर्द है? इधर ज्यादा है ना, इधर भी दर्द हुआ, इधर ज्यादा है, ओके। इधर दर्द है, इधर दर्द है, और इधर दोनों हाथ में, उठे। जिस करोड़ सोते उधर मुंगी आती है पैर में? हाँ, ज्यादा देर रहा ना, पैर नीचे, इधर इधर नीचे, हाँ ऐसा, ओके। अभी अभी बताइए, अभी क्या क्या किया था पहले? सबसे पहले तो मैंने करीब शायद 1 महीना हो गया होगा, मैंने बताया ना वो जो कांच से मसाज थाली वाला नहीं रहता, हाँ, हम उधर गए थे ग्रीन काउंटी, वो किया। उसके ओके बाद मुझे दोनों में हो गया। ओके, उससे पहले कम था? उससे पहले सिर्फ इसमें और थोड़ा प्रॉब्लम था, ओके, यानी ये घुटने का प्रॉब्लम, हाँ और इतना नहीं था। फिर वो मुझे ना धीरे धीरे ऐसा हो गया कि मैं बैठने उठने में तकलीफ होने लगी। ओके। फिर मैं इधर गई ना, तो उसके बाद तो वैसा हो गया कि ये दोनों पाँव ना, इधर मतलब किधर? ये आयुर्वेदिक, ओके ये तो अभी की बात है लास्ट। ओके, तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने बोला कि साइटिका है ओके, शुरुआत, तो आपको पहले हम इतना मसाज देंगे, हाँ फिर उसके बाद ऊपर का होगा ऐसे। हाँ और मैंने इतना मसाज 3 दिन किया उन्होंने, हाँ, तो मुझे कुछ फर्क नहीं लगा, तो ओके, फिर मैंने जाना हाँ बंद कर दिया। और मुझे फिर ये बुशरा मेरी असिस्टेंट है, हाँ तो हाँ, वो मुझे बोलने लगी इधर आने को, ओके। कि आप वहाँ लेकिन मत सिर्फ पैर इस घुटने से नीचे ही मसाज किया, ऊपर हाँ, कुछ भी, कमर की नहीं, नहीं ऊपर नहीं कुछ भी कुछ नहीं नहीं। किया? ओके, बस। लेकिन उससे और बढ़ गया? और मतलब मुझे अभी तो ऐसा हो रहा है ना, हाँ मैं बोली ना हम्म, आपको, मैं जब जैसे अगर नीचे बैठूंगी हाँ, तो तो यहाँ बहुत ऐसे तकलीफ जान होता निकलती है, ओके। है और उठने में। ठीक है, अब मैं कुछ बताता, मैं अब याद रखिए। अभी आपकी कमर में इधर L4 है, L5 में इधर क्या है? इधर, ये तो दो मन के मेरी तरफ देखिए। अब उधर ऊपर का जो डिस्क है, नीचे आके उसको कम से कम 3 से 5 साल हो गए। लेकिन इससे पहले आपको कमर में लचक चमक, ऐसा टीच जैसा भरता है ना, वैसा होता था। लेकिन कब लिमिट से ज्यादा वेट उठाएंगे, लिमिट से ज्यादा ट्रैवलिंग करेंगे, झुक के ज्यादा काम करेंगे, तब ऐसा नहीं, थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं। नहीं, मुझे ये पाँव की तकलीफ अक्सर होती रही है हाँ, काफी टाइम से, पर ओके, मैं योगा करती ये हाँ, करती तो उसमें उसके ना वजह ठीक से हो गया। कम है, हाँ उसके वजह से कम। क्योंकि दूसरा, मुझे दूसरा आपके गर्दन में भी C4 5 में भी प्रॉब्लम है, ऊपर की भी, उधर भी, ऊपर की भी, नीचे एक आर्टरी अंदर से बाहर आ रहा है, उसके वजह से आपका पीछे से सर दर्द करता है, मतलब माइग्रेन जैसा कभी कभी तकलीफ होता होगा। कभी कभी हाँ, एक कभी आधी कभी बार हुआ मालूम है है। ज्यादा। जैसा कि दोनों, जिस करोड़ सोएंगे वो हाथ सुन होगा, मुंगी आएगी, जिस करोड़ सोएंगे हाथ दिखाएंगे, मतलब उधर से नीचे, ये ये दोनों जैसे हाथ में ये दर्द है। हाँ, इसे सर्वाइकल स्पाइन का मतलब, ये जो नस है ये हाथ में जाती है, चेस्ट में जाती है, इधर दर्द करेगा, हाँ, इधर भी दर्द करेगा, आपका सर भी दर्द करता है ऊपर, इधर, ये देखो ये। अभी ये उसको बोलते हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, इसको बोलते हैं ऊपर का, मतलब आप, आपकी कुछ गलतियां है उससे ये बढ़ता है। जैसे कि दो दो तकिया लेना, गर्दन तोड़ना, गर्दन को झटका देना, हाथ को झटका देना, दोनों करवट ज्यादा सोना, लिमिट से ज्यादा वेट उठाना हाथ से, या कंधे के ऊपर, सर के ऊपर लिमिट से ज्यादा वेट लेना कभी कभी, उससे ये प्रॉब्लम बढ़ता है। गलत सोना, गलत बैठना, उससे प्रॉब्लम बढ़ता है, इसको बोलते हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस। दूसरा, आपकी कमर में L4 L5 में भी प्रॉब्लम है, मतलब ऊपर की डिस्क नीचे है, कार्टिलेज भाई अभी धीरे धीरे बाहर आ रहा है, उसके वजह से कमर से लेके दोनों पैर में ब्लड सर्कुलेशन कम हो रहा है, उसके बोलते हैं साइटिका ही प्रॉब्लम। लेकिन उसको प्रॉपर प्रोसेस चाहिए। आप, मैंने भी कमर से नीचे पैर में कितना भी ट्रीटमेंट किया, वो क्लियर नहीं होता, जड़ से ट्रीटमेंट करना पड़ता है। मतलब जो जिधर स्पाइन में प्रॉब्लम है उधर ट्रीटमेंट होगा तो ही क्लियर हो, पैर में कितना भी ट्रीटमेंट करेंगे वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, वही गलत किया। अब जब ऊपर की जो डिस्क नीचे आई, उधर नीचे आई हुई डिस्क ऊपर जाएगी, बाहर आया हुआ कार्टिलेज अंदर से आया, अंदर आएगा, तभी वो जो नर्व है वो ब्लड सर्कुलेशन उधर से कंटिन्यू हो, तब तक क्लियर नहीं होगा।
अभी इसको उम्र भर आपको प्रिकॉशन है कमर के लिए, दो दो तक लिमिट से ज्यादा वेट उठाना नहीं, विदाउट बेल्ट झुकना नहीं या काम करना नहीं, ट्रैवलिंग करना नहीं, उल्टा सोना नहीं, ज्यादा मोटे गादी सोफे पे बैठना या सोना नहीं। दूसरा, 30 डिग्री में बैठना नहीं। आप क्या करते, कभी कभी ऐसा बैठने के बाद ऐसा आगे झुक के ऐसा ऐसा बैठते हैं सोते, या ऐसा टीवी वगैरह मोबाइल देखते, ऐसा बैठना या सोना नहीं, बिल्कुल नहीं। इससे प्रॉब्लम स्पीड होता है। खाने के लिए कुछ प्रिकॉशन है, खट्टा बासी खाना या दूसरा कुछ आप बोलते हैं ना वातकर वगैरह, ऐसा मतलब जो पचने के लिए, हजम होने के लिए प्रॉब्लम आता है, ऐसा वैसा कुछ खाने का नहीं। तो थोड़े दिन बाद में वो धीरे धीरे चल सकता है, उससे ये प्रॉब्लम बढ़ेगा। दूसरा, मुझे 3 दिन में के बाद समझ में आया कि आपके कुछ रिपोर्ट में प्रॉब्लम है क्या नहीं, यूरिक एसिड, B12, D3, कैल्शियम का। मैं 3 दिन में बताऊंगा वो करना है क्या नहीं, ठीक है। बाकी इसको 3 सेटिंग के बाद रिजल्ट मिलेगा, 10 दिन में कवर होगा। या थर्ड स्टेज से ज्यादा होता है तो हमें MRI करके देखना पड़ता है, लेकिन थर्ड स्टेज के अंदर है तो आपको कौन सी भी रिपोर्ट निकालने की जरूरत नहीं। 3 दिन के अंदर 50% से ज्यादा रिजल्ट मिलता है। ओके, इसको 3 दिन बाद रिजल्ट मिलेगा, 10 दिन में कवर होगा, मतलब 10 दिन कंटिन्यू करना है। लेकिन जो मैंने आपको प्रिकॉशन बताई वो आपको उम्र भर याद होगा। 80% में रिकवर कर दूंगा, 20% उम्र भर रहेगा, लेकिन उस 20% के लिए आपको प्रिकॉशन लेना है। प्रिकॉशन के अंदर रहेंगे तो आपको उम्र भर, मेरे पास क्या दुनिया में कौन से भी डॉक्टर के पास जाना नहीं, उम्र भर ये तकलीफ देगा नहीं। लेकिन आपने प्रिकॉशन तोड़े, फिर से 15-20 दिन के बाद फिर से तकलीफ शुरू होगा। ओके, सो जाए उल्टा, उल्टा सोना काम घर का ही है ना, दूसरा कोई ऑफिस का वगैरह ऐसा कुछ? नहीं, मेरा पार्लर है। ओके, सो जाए उल्टा। इधर आपके प्रॉब्लम है, देखो इधर प्रॉब्लम, और आपने इधर ही सेटिंग नहीं किया, कुछ ट्रीटमेंट नहीं किया, तो कैसा रिकवर होगा बताइए। और ये जो वीडियो यूट्यूब पे जाएगा आप उसके ऊपर देख सकते हैं बाद में, ठीक है। अच्छा, मेरा नाम हाँ, ऑपरेशन हुआ है कहीं का? 4 महीने का। ओके और इसका इंट्रांस ओके, हाँ निकाल ठीक, दिया है। ओके। बिना बस रिलैक्स। हाथ पीछे करिए, हाथ पीछे करिए, बस रिलैक्स। इधर से बस। एक करोड़ सुना है मेरी तरफ, आ जाओगे, आ जाओगे, बस ऐसा हाथ करिए, एकदम रिलैक्स। ओके, सेम पोजीशन, पैर इधर सर उधर, मेरी तरफ ना, करोड़ सुना, 1 करोड़ सुना, ऐसा हाथ करिए, नीचे का पैर सीधा, रिलैक्स एकदम, रिलैक्स, सेम पोजीशन, सीधा सा, बस रिलैक्स एकदम, बस ऐसा। दोनों पैर ऊपर करिए, ऐसा, ओके, दोनों, ओके, ऊपर और ऊपर, हाँ बस, ओके, हाँ ढीला छोड़िए, एकदम ढीला, कमर नीचे, नीचे कमर, बस आइए आवाज, वो हाथ आगे करिए, रिलैक्स, आइए आवाज, ओके। उल्टा सुना है अभी, उल्टा पूरा, ढीला छोड़िए पैर, ओके, ढीला छोड़िए पैर,